अकॉर्डिंग टू वेदर ब्रॉडकास्ट ऐसा नहीं होना था, बारिश थी अभी मगर थोड़ा सा काफ़ी शांत हुआ है मौसम। और आप देख सकते हैं ग्रीनरी और काफ़ी खेत टूटे हुए हैं। एज यू कैन सी वहाँ पे देखिए, वहाँ पे नीचे भी काफ़ी हुई है टूट फूट। वहाँ पे देखिए, यहाँ पे काफ़ी चीज़ें हैं घर पे। और पानी भी काफ़ी बहा, हमारे घर के अंदर से भी काफ़ी पानी आया था। जगह ऐसी है पहाड़ के ठीक नीचे, जहाँ सुंदर दिखने वाले पहाड़ कभी कभी आपदा में से खतरनाक रूप ले लेते हैं। और हम बादलों के ऊपर रहते हैं, बादल हमारे नीचे, और हमारे गायों के साथ चलती हुई गाड़ियाँ। गुड मॉर्निंग वाले नमस्कार भाई बंधु, पहला है उत्तराखंड। आज है संडे 20 जून 2021 और 2 दिन की बारिश के बाद आज भी थोड़ा से हालात उतने अच्छे तो हम नहीं कह सकते, मगर पिछले 1.5 दिनों के हिसाब से थोड़ी कम हुई है बारिश। एज यू कैन सी थोड़ा सा रुक रही है, थोड़ी आ रही है, थोड़ा रुक रहा है, थोड़ा आ रही है। ये सब सीन है। अगर हम शाम को कष्ट में गए तो हम दिखाएंगे आपको। फिर से बारिश आ गई, बारिश ये चिट्टाएं देखिए। अभी थोड़ी सी धूप लगने लगी है। आदत बनी रोनू, गांव में ऐसे होती हैं। हम भी आए हैं थोड़े यहाँ पे, लाइक का गुफा उधार बोलते हैं इसको यहाँ। तो बारिश थमने का नाम नहीं ले रही है। बजने वाले हैं अराउंड 1 और अब हम गायों को ले जा रहे हैं घर की तरफ, क्योंकि मौसम और ख़राब हो रहा है। बारिश आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा लग गई है, तेज़। तो आपको शाम तक आगे अपडेट देते रहेंगे मौसम का। ये हमारे गांव के आदमी, हाथ देख सकते हैं आप। और भाई रुक जाइए, एज यू कैन सी कैसे खा रहे हैं, पाद भी रहे हैं। तो देखिए बदलाव मौसम में। शाम के बज रहे हैं 4 और ऊपर देखिए आसमान में वादियाँ, तो धूप खुलती हुई वादियाँ। 4 Look this view। 16:29 और ये देखिए look at the Himalayas group। रील मोड़ है ये देखो। फाइनली बारिश खत्म। अभी तक दिख रहा है आपको पीछे हिमालय की चोटियां दिख रही हैं। तो
time to close the video. So what's the reason if you like this video? If you enjoy this video, please like, comment and don't forget to subscribe the channel. Thank you for making me part of your day. I'll see you soon in the next vlog. Till then, जी रहे, जागी रहे, जय बद्री, जय केदार. Be safe. Bye bye.